ये तेरी में रखा आपको ये गाना याद है अरे काहे याद नहीं होगा मम्मी का तो फेवरेट सीरियल था ये खूब फेवरेट अच्छा शुक्र मनाओ उसी के कारण आज सबको साथ बैठ के खाने की आदत पड़ गई है सुना है क्योंकि वापस आ रहा है अपनी तुलसी वापस टीवी पर अरे उषा जी तुलसी जी तो पहुंच गई नेता नगरी अब थोड़े ही ना वापस आएंगे पर मानना पड़ेगा पापा, टीवी हो या टीवी के बाहर जहाँ भी गई <laughs> ये बात सही हो तुलसी जी टीवी पर आएंगी या नहीं आएंगी वो टाइम निकाल पाएगी हमें तो लगता है अरे आएंगी।, आएंगी जी नहीं आएगी नहीं आएगी आएगी नहीं आएगी जरूर आऊंगी क्योंकि हमारा पच्चीस सालों का रिश्ता जो है वक्त आ गया है आपसे फिर मिलने का क्योंकि सांस भी कभी बहुत थी उनतीस जुलाई से रात साढ़े दस बजे और जियो पर। <laughs> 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 की कि पहिल्यांदा ह्या कायद्यामध्ये अर्बन नक्षल या शब्दाचा वापर झाला आणि या शब्दालाच आमचा विरोध होता अर्बन नक्षल नावाची संज्ञा ती एक्सप्लेन करा बावन पॉईंटच्या समितीमध्ये पहिल्या तीन मीटिंग मध्ये आम्ही सांगितले की आम्हाला मान्यच नाही या कायद्याचं प्रियम्बल बदलतात तुम्ही जर पहिल्याचा कायदा आणि आताचा कायद्याचं पुस्तक बघितलं बिल बघितलं तर तुम्हाला दिसेल की प्रियांबल म्हणजे तो शीर्षक आहे तेच बदलण्यात आला आता ज्या संघटना बॅन केला आहे त्या बॅन केलेल्या संघटने पुरताच हा कायदा मर्यादित आहे आता आपण एखाद्या इंडिव्हिज्युअलचं उदाहरण घेऊ स्टँडअप कॉमेडियनच्या मागे लागणार त्याला हा कायदा लागू होणार नाही ते करताना हे राज्य सरकार पोलिसी राज्यासारखं वागत पी एन एस म्हणजे ज्याला आपण पूर्वी तीनशे सात तीनशे दोनचं बी एन झालं अख्यादी भारतीय न्याय संहिता वगैरे जे काय केली त्यांनी त्याच्या माध्यमातन तोडून मोडून पोलिसांचा वापर करून ताब्यात घेतात आता लोक म्हणतील की हा कायदा त्यांना कधी लागू होणार नाही हा कायदा इज लिमिटेड टू एक्स्ट्रीमिस्ट ऑर्गनायझेशन्स लेफ्ट एक्स्ट्रीमिस्ट ऑर्गनायझेशन हा आपल्या देशातलं पहिलं राज्य एक आहे आतापर्यंत चार राज्यांनी हा कायदा पारित केला आहे आम्ही त्या समितीमध्ये होतो नक्षलिजम संपला पाहिजे हा भारतातील तमाम संविधान प्रेमींचा विचार आहे शस्त्रांचा वापर करून उठाव करणे आणि शस्त्रांचा वापर करून संविधान उडवून लावणे हे मला मान्य नाही इथली प्रस्थापित लोकशाही आणि इथलं प्रस्थापित संसद की प्रक्रियाच आम्हाला मान्य नाही असं जर कोणी म्हणणार असेल तर ते, ते आम्हाला मान्य नाही त्यामुळे हा कायद्याचा पूर्ण अभ्यास करून याच्या जे जे बदल आम्ही सुचवले ते सगळे बदल सरकारने के। मान्य केले आणि मला वाटतं कि हर हाँ कायदेस आप वयाtikz स्वरूप पास विरुद्ध ही गैरवापर हो होऊ शकणार नाही हमारे भी मन में शंका थी और हम हमारी शंका सही थी आप देखिए पहला जो कानून आया उसका प्रीएम्बल वेक था ऑर्गेनाइजेशंस एंड इंडिविजुअल्स था उसको कोई विचारधारा से जोड़ा नहीं गया था पर अभी उन्होंने कहा है कि लेफ्ट एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हमारे देश में वेस्ट बंगाल में भी लेफ्ट एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर पैन है केरला में पैन है झारखंड में पैन है उड़ीसा में पैन है ऐसे बैन किए हुए संगठन से संपर्क रखना उनका सदस्य होना तुम के लिए ये कानून लागू है और किसी को भी इस कानून के दायरे में नहीं लिया जा सकता है कोई इंडिविजुअल अगर सरकार के खिलाफ बात करता है तो उसको इस कानून के दायरे में यह सरकार नहीं ले सकती है यह सरकार भारतीय न्याय संहिता का उपयोग करके उसको तोड़ मरोड़ के लोगों को हरैस कर रही है वो ही राज है हम तो कहते ही है कि ये सरकार फैसिस्ट है हम किधर रुकते हैं अगर ये गुना है और इस कानून के दायरे में आता है तो मैं आज कहता हूं आज अभी इस जगह पे कि ये सरकार फैसिस्ट है ये सरकार डकैती करती है ये सरकार लुटारू की सरकार है यह सरकार भ्रष्ट है अगर ये सब इस कानून के दायरे में आने की शक्य संभावना है तो मैं आज आरोपी बन जाऊंगा मंगलवार गुन्हा नोटवी सत्ते एक ही आमदारा वरती कार्य मर्डर ता गु मनसाला लप मारलेले आम्हाला माणसावर गुन्हा घेतली तुम्ही सावध उद्या तुम्हाला जरी मारलं एखाद्या आमदाराने सत्ता झाली काही होणार नाही मुख्यमंत्री म्हणतात की तक्रारी कम्प्ले नाही आहे ऐसा कहके पुलिस दल का पात्र हमारी पुलिस नपुंसक नहीं है हमारी पुलिस को तो जो हथकड़िया लग गई है पेड़ों में जो पेड़िया डाली गई है उसके लिए पुलिस जो कार्रवाई करनी चाहिए वो कार्रवाई नहीं कर पाती है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री स्वयं ऐसे कहीं हम बताने वाले हाउस में कहीं जगहों पे मुख्यमंत्री पे ही दबाव लाया जाता है कि मत करो जब की सरकार होती है तो मुख्यमंत्री कभी कभी हट जैसे थाना का एक मर्डर सबको मालूम है मर्डर किसने किया है पुलिस को मालूम है मर्डर किसके किया है स्वयं मुख्यमंत्री ने फैमिली को कहा था मैं तुम्हें न्याय दूंगा लेकिन वक्त आने पे अब मुख्यमंत्री भी कुछ नहीं कर पा रहे क्योंकि दबाव है कुछ करो मत वैसे पुलिस को कहा जाता है करो मत उसमें क्या अढ़ाई हजार करोड़ रुपए का जमीन घोटाला है हजार करोड़ रुपए का मुख्यमंत्री स्वयं कह चुके हैं कि घोटाला है लेकिन इंक्वायरी आगे नहीं बढ़ रही है तो समझ में आता है कि मंत्रिमंडल के उनके सहकारी कह रहे हैं तो रुको इसमें करो मत क्योंकि उस मंत्रिमंडल के मंत्रियों का भी इसमें हाथ है कुछ तो नहीं, हो तो तो नहीं होगा आपको अगर है होगा तो मैं दावे के साथ कहता हूँ कुछ नहीं होगा उन्होंने कहा है कि साउथ इंडियन था इसलिए ऐसा हुआ मराठी लोग ऐसा नहीं करते ये गलत है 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 परसों से हम साउथ इंडियन खाना खा रहे हैं साउथ इंडियन कैटरर के हाथ का बना हुआ खाना खाते हैं ये सब की गलत बातें हैं से बनता है जो इंसान है कोई जानवर तो बनाता नहीं है खाना अच्छा नहीं होता, नहीं होता है ये मानता हूँ साउथ इंडियन नॉर्थ इंडियन ईस्ट इंडियन कह रहे हैं बयान देते हुए नजर आ रहे हैं कि जो केटरिंग सर्विस थी साउथ इंडियन के पास वो ऐसा है कि वो साउथ इंडियन है इसलिए उसका गाना गंदा था क्या नहीं महाराष्ट्र में जितने साउथ इंडियन होटल मुंबई में खास करके जितने साउथ इंडियन होटल चलते हैं उतने कोई भी नहीं चलते अरे हाँ, हाँ। ऐसे कई बम्बैया मुंबई के लोग हैं जो तो मुंबई में अपनी शुरुआती सुबह बिजली डोसा से करते ये क्यों छूट मेरे घर का दिन का नाश्ता ही शुरू होता है इडली सांबर क्या है, है।, हो रहा है।, है। ऐसा है ऐसा ही किया जा रहा है ये किया जा रहा है और इसका तो हम हम विरोध करते है हिंदी विरुद्ध मराठी हिंदू विरुद्ध मुस्लिम मराठी विरुद्ध साउथ इंडियन तो क्यों करना चाहिए हम उसके आगे बढ़ चुके हैं ये बंबई सबकी आई है एक जाहिरात चालू है आप सुनिए टीवी पे इतनी प्यारी जाहिरात है उसका आखिरी लफ्ज है ये बम्बई सबकी आई है इतना अच्छा लगता है यार और सर मैं सही मा आप है ये है ये कहा आप सभी लोग बाहर के हैं आपको कभी लगा या तुम्हारी मां नहीं है और इसलिए वो जाहिरात मुझे लगता है हर आदमी ने सुननी चाहिए जब वो कहता है ये बम्बई सबकी आई है मला नाही वाटत कि जे संजय राऊतांना समजत ते समजण्यात का सर, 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 माझे सोर्सेस तगडे नाही संभाजीनगर मध्ये माझा एक इन्व्हेस्टिगेशन केले आणि नंतर योजनेचे पैसे मिळवण्यासाठी अधिकाऱ्यांना पैसे द्यावे लागतात असा खुलासा समोर आले हे सरकार भ्रष्टाचारच्या गाळात रुतलेलं आहे रुचलेलं त्यामुळे काय आदिवासी लोक आहेत मागासवंदी यांचे पैसे करतात आदिवासींचे पैसे करतात हे महिलांचे पैसे करतात अहो एवढंच कशाला महाराष्ट्रातल्या जेवढ्या अनाथ मुलांच्या शाळा आहेत चार वर्ष त्या अनाथ मुलांना अनुदानच मिळाले ज्यांना आईबाप नाही त्यांच्या शाळा यांच्याकडे बाप म्हणून बघतात आईबाप पैसेच देत नाही जेवायला देत न्यायलाही देत नाही खायलाही देत काय करायचं ये बाउंस है कृपया बाउंस करें ये बनता है